सर, हमारी आवाज नहीं जा रही क्या अंदर तक? कम से कम आपको 2-4 कदम आने की शर्म आ रही क्या? हम इतनी दूर से आए, 2-3 किलोमीटर दूर से, वो किस काम के लिए? हमारा काम तो पूरा करो। इतना भी नहीं कर सकते तो किस काम के लिए बने हो सर? नहीं तो सर हमको कलेक्टर बना दो, हम बनने के लिए तैयार है, सबकी मांगे पूरी कर देंगे सर। आपको नहीं, आप कर नहीं पाते तो किसके लिए बनी है सरकार? जैसे कि हम भीख मांगने के लिए यहाँ आए हैं, हमारे गरीब के लिए तो कुछ व्यवस्था करो सर। हम इतने दूर से आते हैं, आदिवासी लोग पैसे कितने किराया दे के आते हैं, वो किस काम के लिए आते सर? और जब बाहर से अंदर से आने में शर्म आए तो हम जाए अंदर, हमको शर्म नहीं आ रही सर, हम इतनी दूर से चल गए। हमको शर्म आती तो हम यहाँ से वहाँ से नहीं आते यहाँ तक, नहीं तो हम जबरदस्ती लॉकडाउन लगा देंगे। सर हमारा चिल्ला चिल्ला के गला बैठ गया, आना तो आइए, नहीं तो हम जा रहे सर अंदर। क्या पुतला बना के लाओ, सीएम का पुतला जला सर किस काम के लिए बने हो आप? एक बार 5 मिनट के लिए धूप में खड़े रह के बताइए सर। यहाँ सुबह से हम खाना खा के आए ले, आप 2-3 बार खा चुके होंगे सर। सुबह भी कोई लड़कियां तो खा के नहीं आई सर, और इतनी यहाँ आवाज कर रहे, कुत्ते अवल चिल्ला रहे, हम क्या पागल है? हम कुत्ते भी टाइम टाइम पे भोगते हैं। चलो सर अंदर चलिए, नहीं आ रहे तो